शिवा घर के आंगन में खेल रहा था। तभी चुड़ैल शिवा की माँ बनकर उसके घर आइसक्रीम लेकर आती है। शिवा की नजर जैसे ही आइसक्रीम के ऊपर जाता है, वह दौड़कर अपनी माँ के पास जाता है और आइसक्रीम ले लेता है। लेकिन जैसे ही शिवा आइसक्रीम खाता है तो थोड़ी देर बाद उसका सिर अचानक से बंदर की तरह हो जाता है। वह डर के कारण उछलने कूदने लगता है और जोर जोर से चिल्लाने लगा, जिसके कारण शिवा की माँ दौड़ते हुए घर से बाहर निकली। वह अपने बेटे की इस हालत को देखकर घबरा गई, इसीलिए तुरंत वह हनुमान जी की प्रार्थना करने लगी। थोड़ी देर बाद हनुमान जी शिवा के पास आए और शिवा को ठीक कर दिए। पर अभी तक इस वीडियो को किसी ने लाइक नहीं किया।